मैंने एक वीडियो शेयर किया जहाँ पर कोटक बैंक के सामने दो लेडीज़ डॉग का लुक आफ्टर कर रहे थे. वो पॉटी कर रहा था, सुसु कर रहा था, बास मार रहा था, एंड दे वर डूइंग द होल थिंग. आई वॉज जस्ट होपिंग दैट दे टेक हिम टू देयर हाउस एंड डू इट इन देयर हाउस. व्हाई डू दे हैव टू डू इट ऑन द स्ट्रीट्स ऑन द रोड इफ दे केयर सो मच अबाउट द डॉग. एंड आई एम गोइंग टू द ATM टू डिपॉजिट मनी. व्हाई शुड आई बी एक्सपोज टू सच बैड स्मेल एवरी डे एवरी टाइम दैट आई गो टू दैट ATM. वो डॉग शेल्टर नहीं है, वो ATM है. तो ATM के सामने डॉग शेल्टर बनाना किसका राइट है? इज दैट अ रूल? Have they taken permission for doing that? Have they taken some kind of license from BMC to make that a dog shelter outside the ATM? No. Also, जब मैं जयपुर गई थी and from Jaipur I went to Bundi, I travelled by road and there were a lot of cows on the road who were just loitering around and I made a video on that also because अगर गाड़ी speed में आती है and cow just crosses the road then there can be accidents. And I had made a video on that and I had addressed that issue. तो मेरे को please target मत करना जो भी IT cell वाले scums आ चुके हैं अब मेरे Instagram और YouTube पर, क्योंकि I will talk what makes sense to me. I am not biased towards a cow or biased towards a dog. I am neutral. अब एक ATM में मैं जाती हूँ और जब भी मैं जाती हूँ उस ATM में, बाहर वो dog होता है, इतना smell मारता है, वो dog shelter नहीं है. Have those people taken permission from BMC to make it a dog shelter? No. So do they have the right to expose everybody to the toilet of the dog? No. आप अपने घर पे ले जाओ यार. और वैसे भी ये सारे डॉग लवर्स अपने घर में अपने टॉयलेट के अंदर डॉग की टॉयलेट क्यों नहीं करवाते? Why do they get these dogs down on the road and make them do toilet on the road? और फिर BMC वाले वो डॉग का भी टॉयलेट क्लीन करे और फिर आप कहते हो आप डॉग लवर हो. क्यों आपको डॉग की पॉटी नहीं पसंद? हिपोक्रिट्स मैन. बीच पे जब हम वर्कआउट करते थे तब डॉग लवर्स अपने डॉग लाके बीच पे पॉटी कराते थे. यहाँ पे हम जिमनास्टिक्स कर रहे हैं, रनिंग कर रहे हैं और बीच में डॉग की पॉटी है. तो डॉग लवर्स अपने घर के बाथरूम के अंदर डॉग की पॉटी क्यों नहीं कराते? अच्छा, आपको रोड के ऊपर डॉग की पॉटी करानी है. वाओ, ठीक है. तो फिर गाय भी गोबर रोड के ऊपर देती है, ठीक है, सो दैट्स ओके ना. मगर गाय की गोबर बास मारे सो दैट इज वेरी स्मेली. मगर डॉग की टॉयलेट इज नॉट स्मेली. वाओ. ओ बाय द वे, हम लोग स्वच्छ भारत की सोच प्रमोट करते हैं ना. यही डॉग लवर्स बोलते हैं कि रास्ते पे कचरा नहीं फेंकना चाहिए, रास्ते पे है ना कुछ भी नहीं फेंको, भारत को स्वच्छ बनाओ. भारत को स्वच्छ बनाने के लिए रोड पे कचरा नहीं फेंको, मगर डॉग की पॉटी कराओ, ठीक है. ओके. Got to all the dear customers who love the paratha and the food that is served on my stall, I would request you कि आप अपने orders हमारे WhatsApp number पर दीजिए, क्योंकि आप राकेश को फोन करेंगे और बोलेंगे कि भिजवा दो. The whole thing is I just have one boy. I have got a maid right now and she is okay to sit on the stall, but the whole thing is WhatsApp number is handled by me. तो अगर आपको genuine order place करना है and you want that food to be delivered to you, please send a message on WhatsApp. I know Siri hears everything, but the fact is that it's my stall. Rakesh is not cooking the food. Rakesh is here for 10 days, 15 days, 1 month. I don't know what is the duration of Rakesh being on my stall. It is my stall. तो अगर आपको मेरे घर से खाना चाहिए which is healthy, then you need to send message on WhatsApp. Please don't call because calling is very difficult to handle at present. अभी तक मैंने मेरा WhatsApp number कोई call center के साथ tie up नहीं किया है, so I cannot pick up all the calls. I am obviously available on WhatsApp because the WhatsApp messages I am checking because the business has just started. So everybody who really wants genuine, good, healthy food, kindly WhatsApp me and we shall deliver it to you. Hopefully, if your order is above 200, otherwise you can collect the order from the stall and accordingly food will be kept on the stall. That's the way it works. Thank you. Just got my passport for 10 years. Yes. This is what has happened. I got my passport for 10 years. Okay? Okay? 10 years. So I'm going to travel now abroad. ओके, हैव फन. वो जो कुत्ते वाला वीडियो देख के जो डॉग लवर्स मेरे को अटैक कर रहे हैं, IT सेल जिसको भी बिलोंग कर रहे हो तुम BJP IT सेल तो नहीं हो सकते बिकॉज दे प्रमोट काओ ना, सो यू मस्ट बी सम अदर IT सेल. BJP IT सेल, आई रियली डोंट केयर. बट द थिंग इज, अगर आप डॉग से प्यार करते हो तो उसका मतलब ये तो नहीं है कि आप देश का फ्लैग जमीन पे रख दो. और अगर आप डॉग से प्यार करते हो तो उसका मतलब ये तो नहीं है कि आप BMC के रूल्स फॉलो नहीं करो और आप उस जगह पर डॉग शेल्टर बना दो जिस जगह पर आपके पास लाइसेंस नहीं है डॉग शेल्टर बनाने का. तो डॉग से प्यार करते हो, डॉग को अपने घर ले जाओ या डॉग शेल्टर पे ले जाओ.
ड्रामा मत करो मेरे साथ कि ओ माई गॉड ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी, ठीक है? ह्यूमैनिटी के नाम पे फिर रोहिंग्यानास को भी अपने घर पे रख दो, उनको फूड और शेल्टर दे दो और खुद अपने घर से बाहर निकल जाओ और चले जाओ पाकिस्तान या बांग्लादेश. रूल्स आर सपोज टू बी फॉलोड. नोबडी वॉन्ट्स द डॉग टू बी हर्ट. नोबडी वॉन्ट्स द डॉग टू बी हार्म. नोबडी वॉन्ट्स द डॉग टू बी हर्ट. नोबडी वॉन्ट्स द डॉग टू बी हार्म्ड. बट द थिंग इज दैट देर आर सर्टन रूल्स एंड रेगुलेशंस. और रूल्स एंड रेगुलेशंस इसलिए है इस देश के अंदर सो दैट देर इज पीस एंड हार्मनी. सो फॉलो रूल्स एंड रेगुलेशंस डॉग लवर्स सो दैट देर इज पीस एंड हार्मनी. वरना डॉग के चक्कर में गाय भी रोड के ऊपर ऐसे वॉक करेगी, घोड़ा भी रोड के ऊपर ऐसे वॉक करेगा, डोंकी मंकी भी रोड के ऊपर ये सब करेंगे. फिर चिल्लाना नहीं कि ओ माई गॉड क्या हो रहा है, हमारे बच्चों को मंकी अटैक कर रहे हैं. ठीक है, क्योंकि मंकी अगर दिखते हैं आपको तो आप पेटा को फ़ोन कर देते हो और उसको उठाने के लिए इतना जद्दोजहद करते हो बिकॉज यू गेट स्केर्ड ऑफ मंकीज बट यू डोंट गेट स्केर्ड ऑफ डॉग्स. वाओ. नाउ आई हैव वेजिटेबल आई एम स्मेलिंग, इट्स परफेक्टली फाइन. ओके, सो नथिंग रॉन्ग विद द वेजिटेबल. आई कैन इवन ईट दिस. ओके, so nothing wrong with the vegetable, but because you have come all the way in the heat, here is a 10 rupees. Thank you so much. This uncle ji, who I think had a nose problem, smelling problem. तो खाना है ना, जब आप लेके जाते हो ना तो पन्नी के अंदर आप 2-3 घंटे रखोगे और उसको धूप में रखोगे तो खाना खराब हो जाएगा. But anyways, ये छोले खराब नहीं हुए थे. I think he just came to do some drama and I gave him the 10 rupees and it's bye bye Tata. Hopefully he will not come to my stall again. But the fact is that खाना इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा रखती हूँ स्टॉल के ऊपर बिकॉज धूप आती है, कभी बारिश आती है, कैसरोल में टपरवेयर में खाना पड़ा पड़ा खराब हो सकता है, इसलिए खाने को मैं भी अभी चेक कर रही हूँ. सो आई डोंट लाइक टू एंटरटेन पीपल हु वॉन्ट टू जस्ट अटैक मी जस्ट बिकॉज आई एम अ वुमन. येस, डोंट डू दैट सर. And that's the zone. Spread a wrong narrative about me. चना boil करके रखा जाता है, अलग अलग time पे बनता है, fresh बनता है. खाना है sir तो खाओ, नहीं खाना तो no problem. Zomato है ना, वहाँ पे order कर लो और pay करो 100-150 रुपए, है ना? 10 रुपए की सब्जी थोड़ा मिलती है आपको, वो भी छोले सफोला के oil में. मत लो यहाँ से, Zomato से order करो. ठीक है, बाय बाय. होम एंड यस, राकेश ने आज भी कुछ खाना नहीं भेजा. सो आई थिंक पीपल नो नाउ कि कहाँ पर मेरी स्टॉल है, तो उसके अनुसार खाना वो लोग जानबूझ के खरीदते नहीं है बिकॉज दे वॉन्ट माई फूड टू गेट वेस्टेड और स्पॉइल्ड एंड देन दे कैन डू द ड्रामा दैट ओ माई गॉड बासी खाना दिया एंड ऑल दैट जोन. सो आई अंडरस्टैंड योर स्ट्रैटेजी, इट इज़ अ वेरी लेम स्ट्रैटेजी. राकेश को भी बहुत पब्लिसिटी दे दी जिसकी वजह से राकेश को पीपल आर रिकग्नाइजिंग एंड एसोसिएटिंग हिम विद माई स्टॉल. So anyways, we are changing the location of the stall now because we don't want to serve the same customers anymore. Yeah, that's the zone. Finally, I have people who are having lunch. And do you know who they are? They are Rickshaw K uncle. Yes. He's eating the dal khichdi. Uncle ji is eating dal khichdi. And he's going to have paratha. Yes. I hope he likes my food. Oh God, it's so important. Okay, this is my last video addressing the dog wala issue. If the dog is sick and he's paralyzed, kindly take him to a hospital. Take him to a dog shelter in Yari Road. You can even take him to your house. Magar aap apne ghar mein dog ko kyun nahi leke ja rahe? Kya aap apne ghar mein unknown strangers ko rehne denge? I don't think so. Kya wo unknown strangers ki kahani sad hogi, uske bawajood aap unko rehne denge? I don't think so. Maybe you will help them financially or give them their medical bills ka payment, but you will not keep those unknown strangers in your house. So everything is followed with a certain thought process. ATM mein log jate hain paisa deposit karne, paisa retrieve karne. ATM ke bahar line hoti hai. Bahut baar barish ke samay lineon mein hum khade rehte hain and we are just jumping here and there because we don't want to step on the dog's feet because the dog has been in that ATM setup since months. बिकॉज 2 मंथ से तो मैं ही खुद जा रही हूँ अपना पेटी कैश डिपॉजिट करने एंड एवरी टाइम आई गो देयर आई सी द डॉग. आप उसको हॉस्पिटल ले जाइए इफ यू आर जनरली कंसर्न अबाउट हिज हेल्थ. आप उसको अपने घर ले जाइए इफ यू कैन नॉट यू नो अफोर्ड द हॉस्पिटल फीस. बट आई थिंक हॉस्पिटल शुड लुक आफ्टर सच एनिमल्स फ्री ऑफ कॉस्ट.
Anyways, online bullying is an offense. Anybody who is targeting me because of this video, where I have really not made any kind of negative comments on the dog, will be dealt with a police complaint if you continue to doing the online bullying on me. I'm very serious. All those fake accounts from an IT cell, stop attacking me. आप लोगों की ऑनलाइन बुलिंग की वजह से लोग सुसाइड कमिट करते हैं, लोगों का घर टूटता है, लोग सोचते हैं कि उनसे कुछ पाप हो गया है. मुझसे कोई पाप नहीं हुआ है. मैंने एक अवेयरनेस का वीडियो क्रिएट किया है और वो अवेयरनेस का वीडियो मैंने शेयर किया है सोशल मीडिया पे. ऑनलाइन बुलिंग इज अ क्राइम, काइंडली स्टॉप इट. अदरवाइज जितने भी अकाउंट्स हैं सबका मैं इंस्टाग्राम हैंडल लेके ऑफिशियल ईमेल से मेरे साइबर क्राइम मुंबई को ईमेल डालने वाली हूँ. सो बैक ऑफ. इतने सारे गंदे गंदे कमेंट्स लिख के आप समझते हैं कि आप मेरे ब्रेन को टारगेट करेंगे. मुझे तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, मगर मेरी फैमिली जो अफेक्ट हो रही है आप लोगों के कमेंट्स से. आईटी सेल, माय मैसेज टू यू इज टू कम्प्लीटली बैक ऑफ. ऑनलाइन साइबर क्राइम बुलिंग इज एन ऑफेंस. मेरे फैमिली मेंबर्स अफेक्ट हो रहे हैं आपके गंदे कमेंट्स से. मुझे पता है कि मैंने कैसा वीडियो बनाया है और उस वीडियो को आप जिस तरीके से गलत तरीके से ट्विस्ट करके मुझे गलत साबित करने की कोशिश कर रहे हैं. आई वॉन्ट ऑल यू गाइज टू बी अरेस्टेड, एज सिंपल एज दैट. बिकॉज टेक्निकली यू आर पेड ट्रोल्स हु वॉन्ट टू सेल अ नैरेटिव. मैंने डॉग के बारे में कुछ बुरा नहीं बोला है. मैंने उस इलीगल डॉग शेल्टर के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करी है जो एक एटीएम के सामने बनाया गया है बाय डॉग लवर्स हु रिफ्यूज टू टेक दिस डॉग टू अ हॉस्पिटल और अ प्रॉपर डॉग शेल्टर. एंड दिस आई एम ऑब्जर्विंग सिंस 2 months. ये एक दो दिन की घटना नहीं है, ये 2 महीने से हो रहा है. एंड नाउ आई हैव गॉन एंड मेड दिस वीडियो. सो काइंडली बिहेव, रिफ्रेन योर सेल्फ फ्रॉम राइटिंग नॉनसेंस ऑन माई प्लेटफॉर्म. अदरवाइज ऑल दीज IDs विल बी टैग्ड एंड एन ईमेल विल बी सेंट with an official online complaint against online bullying that has been happening on me. Thank you.